अस्सलाम वालेकुम जी। ये उस्मान बैठा है, इसके पास ये पौधा है एलोवेरा का। इसका दूसरा नाम कंवार गंदल भी इसको कहते हैं, गेकुआर भी इसको कहते हैं। ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। इसके अंदर जेल होती है। खुश्की के अमराज में ज़्यादातर इस्तेमाल होता है। ये अपना ये देखें, इसके अंदर ये जेल निकलती है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। जल्दी अमराज में बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल है।